नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। सुष्ट लघुचाप प्रभाव में राज्य में जारी रही लगाण वर्षा। आज भी राज्यर अनेक स्थान में प्रबल वर्षार सूचना देती पाणीपाग विभाग। आज पश्चिम समेत दक्षिण आभ्यंतरण जिलागुड़िक प्रबल अति प्रबल वर्षा जारी रहिबो। 13 जिला को येलो वार्निंग जारी होइछि। 7-11 सेंटीमीटर मध्य वर्षा नहीं सूचना देती पाणीपाग विभाग। तेबे आज संध्यारू समस्त जिला मानकरे प्रबल वर्षा रही और आसंता कालिठू राज्य में बढ़िबो पुणी वर्षार परिमाण। उपकूल समेत उत्तर में बढ़िबो वर्षा विस्तृति और बंगोपसागर सृष्ट अवपात क्षेत्र एवं केउंठी रही यार प्रभाव में केउं सब जिला मानकरे आगामी 24 घंटे वर्षा नहीं सूचना देती पाणीपाग विभाग। निश्चय जानतु ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी शेयर करंतु। तो भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र मिला पुणी बड़ सूचना। बंगोपसागर में पुणी सृष्टि होउछि लघुचाप प्रभाव में राज्य में 4 दिन प्रबल वर्षा सूचना रही। आसंता 23 तारिख पर्यंत राज्यर अनेक स्थान में प्रबल वर्षार सूचना देती पाणीपाग विभाग। यह बंगोपसागर सृष्ट अवपात क्षेत्र एवं दुर्बल होइछि। वेलमार लो प्रेसर परिणत होगा पर एवं लघुचाप परिणत होइछि। केन्द्रीय ओडिशा संलग्न छत्तीसगढ़ उपर यह सक्रिय रही बोली सूचना देती पाणीपाग विभाग। जार प्रभाव आज पश्चिम में प्रबल वर्षार सूचना रही। पश्चिम समेत दक्षिण आभ्यंतरण जिलागुड़िकर प्रबल अति प्रबल वर्षा आज राति देखा मिल। मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, कलाहांडी, बलांगीर, नुआपड़ा समेत बौद्ध, सोनपुर, बरगढ़, संबलपुर, देवगढ़, झारसुगुड़ा और सुंदरगढ़ जिला पाणीपाग विभाग वर्षा चेतावनी जारी होइछि। येलो वार्निंग सह 7-11 सेंटीमीटर मध्य वर्षा नहीं पाणीपाग केन्द्र सूचना देछि। एवं आसंता कालिठू बढ़िबो वर्षार परिमाण। उपकूल समेत उत्तर में वर्षा हेबार सूचना देछि विभाग। आसंता काली बरगढ़, संबलपुर, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, केउंझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा समेत जाजपुर जिले में प्रबल वर्षा रही। 7-11 सेंटीमीटर वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग सूचना मिली।